ये खबर सिर्फ डरावनी नहीं, सोचने पर मजबूर करने वाली है। उत्तर प्रदेश के लखीमपुर में एक कुत्ते ने कुछ बकरियों को काट लिया। गुस्साए ग्रामीणों ने उस कुत्ते को कीटनाशक खिला दिया, जिससे उसकी मौत हो गई। लेकिन कहानी यहीं खत्म नहीं हुई। कुत्ते के शव को खुले में फेंक दिया गया और फिर जो हुआ वो और भी खौफनाक था। गिद्धों ने उस शव को खाया और कुछ ही देर में एक एक करके 25 गिद्धों की मौत हो गई। सोचिए, एक फैसला और 25 बेगुनाह जाने चली गई। क्या ये गुस्सा था या लापरवाही? और आखिर इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा?